अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू ट्राईपॉड 3120 मॉडल नंबर। तो गाइस बहुत अच्छा ट्राईपॉड है, इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। देख सकते हैं आप, ये एलुमिनियम का बना हुआ है। तो उसके हम अनबॉक्सिंग करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो गाइस देखते रहिएगा। सो गाइस लेट स्टार्ट। इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसका हम फिर इसका बॉक्स खोलते हैं। इसका पैक करा हुआ है। अब हम इसकी दूसरी साइड से इसको ओपन करते हैं। ये बहुत ही आजकल बड़ा इन है ये ट्राईपॉड, ये मॉडल नंबर ट्राईपॉड 3120। तो उसके साथ हमें मिलता है ये इसका बैग को इसको साइड पे कर देते हैं बॉक्स को, ताकि आपको आराम से दिखे। ये इसका बैग है और इसके अंदर है हमारी मेन चीज़। ये जो है इसका ये मोबाइल होल्डर है, जिसमें मोबाइल कनेक्ट करेंगे। और ये रहा मेन चीज़ ट्राईपॉड। सो गाइस इसके ट्राईपॉड की मैंने जब बिल्ड क्वालिटी देखी है, जो मैं फर्स्ट टाइम से फील कर रहा हूँ, बहुत ही अच्छी फील है। एकदम यूनिक चीज़ है और ये ब्लैक कलर में है। तो सिल्वर के कलर में भी ये बहुत इन है, बट मैंने ब्लैक इसको लिया, बाय करा इसको। तो इसका आपको दिखाते हैं इसे किस तरह ये ऑन होता है। ये ये इसको यहाँ पे इसको अटैच करते हैं इस तरह उसको राउंड करेंगे तो ये अटैच हो जाएगा। इसके लिए मोबाइल होल्डर है। और बाकी इसका देखते हैं किस तरह से ये उसका ऑन होता है। ये देखें, ये इसका इस तरह करना होता है। इसको इस तरह करें, इसको इस तरह, ये इस तरह ये लंबा भी हो जाता है, देख सकते हैं आप। इसको इस तरह करा, फिर इसको हमने यूँ करा। ये काफ़ी इसकी लेंथ है, तो आप अपने हिसाब से इसकी लेंथ इसको आप बढ़ा भी सकते हैं, इसको लो भी कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप। तो गैर बहुत अच्छी चीज़ है। इसको आप स्टैंड पे लगा दें। ये देख सकते हैं आप, ये इसका होल्डर है। ये मूव भी हो सकता है, आप इसको 360 के तौर पे आप इसको मूव भी कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी चीज़ है। ये देखें आप, ये इस तरह मैं आपको ला के दिखाता था। इसको हमने यू करना है, इसको फिर यू करना है, इसको हमने इसको यूज को बंद करना है। तो ये इस तरह होता है। बहुत अच्छी चीज़ है गाइस। इसको हमने इसको आपको अनबॉक्सिंग करके दिखा रहे हैं इसकी हम। ये देख सकते हैं आप, ये हो गया ट्राईपॉड। ये इस तरह होता है ट्राईपॉड, देख सकते हैं आप। आपको हमारा कैमरा भी दिखा सकता है इस तरह। ठीक है, ये इस तरह हमने करवा दिया है। ये हमारा बन गया ट्राईपॉड। ठीक, तो उसमें इसका ये मोबाइल होल्डर है। अगर इसको हम लगाना चाहें तो उसको इस तरह लगा सकते हैं इसके अंदर। ये आपको लगा के दिखा देते हैं हम। इसको ऐसे करते हैं, इसको इसको यूँ लगाया। ये थोड़ा लूज़ होता है, बाकी हम ट्राई कर रहे हैं इसको अच्छा ज़रा लग जाए। इसको थोड़ा हमें टाइट करना पड़ता है। तो उस तरह ही लग जाता है आपका ट्राईपॉड। देखें, देखिए। तो गाइस ये हमारी वीडियो थी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो गाइस आपको हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इंशाल्लाह किसी और टॉपिक पे। तो बस आपसे चाहते हैं इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। तो गैस आपको दिखाते थे लास्ट में।